हे गाइस, तो आज हमारा हो चुका था पूरे 3 लाख का खर्चा। चलिए बताता हूँ कैसे। आज सुबह जल्दी उठ के हम चले गए थे खेत की तरफ। खेत में जाकर हमने गेहूँ बोए और गेहूँ बोकर सीधा चले गए पाइप लेने के लिए। पाइप लगा के हमने मोटर चलाई गेहूँ में। 4 घंटे में पूरा खेत पिला दिया और फिर चले गए बाजार की तरफ। और बाजार जाकर हमने ट्रैक्टर लोड करवाया सलिए का, जो कि 50 कुंटल था। सलिया लोड करवा के हम सीधा निकल गए घर की तरफ और घर में छत का सामान भी आ चुका था।